दोस्तों, अगर आप परेशान हैं खांसी से, बहुत लंबा टाइम हो गया है, आप हर तरह का इलाज करके देख चुके हैं और आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है, तो एक बार आप ये वाला फार्मूला ट्राई करके देखिए। ये ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ट्राइड एंड टेस्टेड फार्मूला है और इससे बहुत जल्दी खांसी से, बलगम से रिलीफ मिल जाता है। तो फार्मूला ये है कि यूकेलिप्टस ऑयल यानी कि सफ़ेदे का तेल जो आता है, यूकेलिप्टस ऑयल में एंटीबैक्टीरियल और डीकंजेस्टेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो खांसी से रिलीफ दिलाने में हमें मदद करती हैं। आप गर्म पानी, उबलते हुए पानी में इसके कुछ ड्रॉप्स डालकर इसकी स्टीम ले लें, तो उससे अंदर तक आपके जब इसकी स्टीम जाएगी तो लंग्स आपके क्लियर ऑफ हो जाएंगे, जो भी इन्फेक्शन है वो ख़त्म हो जाएगा।